जब भी हम सिनेमा हॉल में मूवी देखने जाते हैं तो वहाँ पर लोग दो चीज़ें करते हुए ज़रूर दिख जाएंगे, एक पॉपकॉर्न खाते हुए और दूसरा स्वीट कॉर्न खाते हुए। तो चलो आज बनाते हैं वही मज़ेदार सिनेमा हॉल वाले मसाला स्वीट कॉर्न। तो जब भी आप अपनी फेवरेट मूवी या टीवी शो देख रहे हो तब 5 मिनट में फटाफट बना लो ये बटरी चटपटे स्वीट कॉर्न और करो अपनी मूवी एंजॉय। तो मैंने यहाँ एक स्वीट कॉर्न को बॉईल कर लिया है और इसके बाद इसको छान कर इसको बटर में 1 मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। और अब मैं इसमें मसाले ऐड कर लेती हूँ। तो इसमें जाएगा नमक, चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर और लास्ट में इसमें डालेंगे 1 चम्मच नींबू का रस। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और रेडी हो गया है बटरी मसाला स्वीट कॉर्न। तो आप भी इसको बनाएं, खाएं और एंजॉय करें और प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल।